माँ वीणा पाणी के चरणों में प्रणाम करते हुए आज आपके सामने छोटी छोटी 3 कविताएं प्रस्तुत हैं जो माँ के ऊपर हैं। कहते हैं कि जब जो चीज़ अपने सामने होती है उस चीज़ की अपन लोग कद्र नहीं करते। वो मेरी जो ये रचना है उसी पे आधारित है कि आज मैं जहाँ हूँ वहाँ कल मेरी माँ थी। मैं व्यस्त थी अपनी घर गृहस्थी को बनाने में, अपने ससुराल के रिश्ते संभालने में और अपने बच्चों का भविष्य संवारने में। मेरी माँ ताकती थी रास्ता मेरा और रहती थी मेरे फोन के इंतजार में। आज मेरे पास वक्त है पर माँ नहीं है। मैं तरस रही हूँ उनसे बात करने को और रहती हूँ उनके फोन के इंतजार में। मेरी दूसरी जो रचना है वो हम जैसी प्रौढ़ महिलाओं के जब माँ चली जाती हैं तो चाहते हैं कि एक बार वो बचपन फिर से आ जाए और माँ हमारी सारी समस्याएं हमें अपने आंचल में छुपा के दूर कर दें। काश कि ऐसा हो माँ मैं फिर से छोटी हो जाऊं। अजब एक ऐसी निंदिया आए जागूं तो खुद को बचपन में पाऊं। छुप जाऊं आंचल में तेरे इठलाऊं इतराऊं। तुम मना कर मुझे खिलाऊं, मैं तेरे आगे पीछे दौड़ लगाऊं। काश कि माँ ऐसा हो मैं फिर छोटी हो जाऊं। तुम गोदी में मुझे लिटाकर हौले हौले थपक कर मीठी लोरी गाओ। कभी चांद की कभी परियों की दुनिया में ले जाओ। मैं बन परी चंदा संग खेलूं, कभी तारों में लुक छुप जाऊं। काश कि ऐसा हो माँ मैं फिर छोटी हो जाऊं। बस एक बार मिल जाओ माँ मेरी सारी दुश्चिंता तुम हर लेना। अच्छा बुरा तुम सोचना मुझको हल्का कर देना। सब चिंताएं तुम्हें सौंपकर मैं फारिग हो जाऊं। काश कि माँ ऐसा हो मैं फिर छोटी हो जाऊं। माँ एक बात कहनी है तुमसे, रब ने छलना की है मुझसे। तुमसी अनमोल धरोहर ले ली मुझसे, कौन जतन अब तुमको पाऊं। काश कि माँ ऐसा हो मैं फिर छोटी हो जाऊं। अगर मिल जाओ माँ तो हम तुम एक अनुबंध करेंगे। ना मानूंगी जग की परपाटी, ना दुनिया से डरेंगे। ये प्यारा प्यारा सा रिश्ता माँ बेटी का ता उम्र निभाऊं। ना माँ तुम छोड़ के मुझको जाना, ना मैं छोड़ के जाऊं। काश कि माँ ऐसा हो मैं फिर छोटी हो जाऊं। मेरी जो तीसरी कविता है वो एक पहाड़ी लोक कथा पर आधारित है कि एक माँ बेटी रहती हैं और जब बेटी की शादी हो जाती तो ससुराल में उसको जब कष्ट होते हैं तो वो अपनी माँ को बताती नहीं है और आखिर में कष्ट सहते सहते बेटी इस दुनिया से चल देती है। तो कहते हैं कि वो पहाड़ों पर चिड़िया बन के घूमती है और बस उसकी आवाज बस आती है कि माँ बस 2 रोटी। सुनो सुनाए एक कहानी। एक थी माँ और एक थी उसकी लाडली बिटिया जो थी परियों की रानी। माँ से बेटी की भोर सुहानी थी, बेटी से माँ की शाम गुलाबी थी। पिता के साये से दूर थी वो, माँ की आंखों का नूर थी वो। बिन पिता के कभी रोई नहीं, कभी उदास कभी भूखी सोई नहीं। पूरा गांव ख्याल रखता था, बिटिया की आंखों में सोता आंखों में जगता था। परेशान ना हो माँ बेटी, बड़े प्रेम से देता था पूरा गांव रोटी। माँ बेटी हंसती आंखों से सोती थी, पर खेतों में हार तोड़ मेहनत कर भी बीज संग सपने बोती थीं। बदले में जो मिलती उसे खा सोती बड़े प्रेम की रोटी। बेटी नन्ही से जवान हुई ज्यों पूनम का चांद हुई। माँ की नींद हिरन हुई, गांव की चिंता अब बड़ी हुई। बड़ी जिम्मेदारी आ खड़ी हुई, सबने मिलकर जोर लगाया, देखभाल कर नाता कराया। धन धान से परिपूर्ण था घर, निर्व्यसनी और सरल था वर। बेटी पाएगी अपनापन, माफ करेंगे गलती छोटी मोटी, बड़े सम्मान से खाएगी वो रोटी। पर हाय विधि का क्या विधान हुआ, जो सोचा उसका उलट परिणाम हुआ। वह बधू नहीं दासी लाए थे, पर्दे के पीछे दोगले साए थे। आते ही नववधू से काम लिया, प्यार नहीं दुत्कार दिया। न सपनों का संसार मिला, न सास ननद का प्यार मिला, ना ही साजन का मुनहार मिला। आंखों से धारा बहती मोटी मोटी, जब तानों के संग मिलती रूखी सूखी रोटी। माँ की खातिर सह जाती थी, गम आंखों में पी जाती थी। माँ सुन दौड़ी आएगी, मेरी पीड़ा से विचलित हो जाएगी, यही सोच चुप रह जाती थी। तन पर मार भुलाकर पानी के संग खा जाती थी वह रूखी सूखी रोटी।
पर इतना दुख झेल न सकी जो गिरी सैया पे फिर उठ न सकी। उड़ी खबर जो माँ तक पहुंची, विशाल सिला दुख की सिर पर फूटी। हो व्याकुल बछड़े से बिछुड़ी माँ सी दौड़ी, माँ के मृदु स्पर्श से ज्यों बुझते दीपक की ज्योति लौटी। बड़े प्रयास से दो बोल वो बोली, प्रथम व अंतिम बिन भय के अधर वो खोली। माँ रूखी सूखी बस दो रोटी, माँ रूखी सूखी बस दो रोटी। कहते हैं बन चिड़िया बन बन डोलती है, कहते हैं बन चिड़िया बन बन डोलती है। पर्वत पर्वत बोलती है, जो खोल सकी ना पहले कभी, भेद जिया का खोलती है। माँ बस दो रोटी, बस दो रोटी। मेरी जो अगली रचना है वो एक बेटी की करुण पुकार है जो माँ के गर्भ में है और अपने पिता से आग्रह करती है कि बाबा मैं भी दुनिया में आऊंगी, बाबा मैं भी दुनिया में आऊंगी। मैं अभी नन्ही सी परी हूँ तेरी, कल तेरा गौरव कहलाऊंगी। बाबा मैं भी दुनिया में आऊंगी। मैं डर रही हूँ बाबा, मैं डर रही हूँ बाबा, हूँ कुछ कुछ घबराई, जब सुना गर्भ परीक्षा तुमने माँ की करवाई। पर बाबा तुम तो जनक हो मेरे, पर बाबा तुम तो जनक हो मेरे, कैसे जानकी को मारोगे। वह तुम ही तो हो जो मेरे सफल होने पर भरे भरे नैनों से मुझे निहारोगे। बस एक बार बचा लो बाबा, बस एक बार बचा लो बाबा, जो आज बचा लोगे तो पुनि पुनि याद करोगे। एक दिन नाज करोगे बाबा, कितनी प्यारी बेटी है मेरी, बलाएं लेते न थकोगे। ओलंपिक हो या एशियाड, ओलंपिक हो या एशियाड, सब में परचम लहराऊंगी। अंतरिक्ष हो या सागर अचल, मैं सब में तेरे नाम का झंडा गाड़ के आऊंगी। तुम मुझे घुमाओगे कांधे पर बाबा, तुम मुझे घुमाओगे कांधे पर बाबा, सारे कर्ज चुकाऊंगी। जब भी आवाज लगाओगे बाबा, सबसे पहले मैं दौड़ के आऊंगी। ये किसने कहा है बाबा, ये किसने कहा है बाबा कि बेटा ही नाम चलाता है। जब जब होती कथा वैदेही की तो नाम विदेह का आता है। महाभारत की अमर गाथा में द्रौपदी से नाम द्रुपद का अमर हो जाता है और गंधारी के संस्कार में गंधार नरेश का भी अमिट नाता है। बरसाने की राधा प्यारी, बरसाने की राधा प्यारी, कान्हा की प्रीतम से पहले, कान्हा की प्रीतमा से पहले ब्रजभानु दुलारी कहलाती है। रानी लक्ष्मीबाई मनु से भी तो याद मोरोपंत की आती है। इंदिरा भी तो सबसे पहले बेटी नेहरू की ही कहलाती है। बेटा होता एक वंश का, बेटा होता एक वंश का, मैं दो दो वंशों का निभाऊंगी। बाबा मैं भी दुनिया में आऊंगी, बाबा मैं भी दुनिया में आऊंगी।